व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद शाह खालिद और आप देख रहे हैं बिजनेस की दुनिया। व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में मैं लाहौर की एक ऐसी शॉप में मौजूद हूं जहां से आपको मिलेगा ऐसे प्रोडक्ट जो यकीनन आप नहीं जानते कि कहां से मिलते हैं। एक तो आपको व्यू करके दिखाएंगे, साथ में आपको प्रोडक्ट दिखाएंगे कि कौन कौन सी वैरायटी इस शॉप में मौजूद है। ऐसी वैरायटी है जो रेंजर के लिए यूज़ की जाती है, आर्मी, रेंजर, पुलिस और हॉस्पिटल वगैरह वाले यूज़ करते हैं। मज़ीद भी आपको डिटेल आपसे शेयर करते हैं। हमें सेटअप में ज्वाइन कर रहे हैं अली रज़ा साहिब। अली रज़ा साहिब से जानते हैं कौन कौन सी वैरायटीज इनके पास दस्तियाब है। कैसे अली रज़ा साहिब, ठीक है आप? कैसे हैं? जी ज़बरदस्त सर। सर, आपकी वैरायटी, आपको सेटअप देखा, यकीन जानिए आई एम हैप्पी। हमारे व्यूअर्स भी हैप्पी हो रहे होंगे क्योंकि ऐसे सेटअप, ऐसी वीडियो नेट पे है ही नहीं। ये फर्स्ट वीडियो है। यकीन जाने लोगों को इस चीज़ का नॉलेज ही नहीं कि ये तमाम प्रोडक्ट्स कहाँ से मिलते हैं। आपको बताते चलें कि हमारे पास जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें हमारे पास ब्रांड्स हैं, जो इम्पोर्टेड ब्रांड्स आते हैं, मदर्स एंड सोनिक्स। मदर्स जो हमारा ब्रांड है वो यूएसए से इंपोर्ट होता है और हम उसके जो है पाकिस्तान में जो है हम इंपोर्ट करते हैं। वी आर दी ओनली वन। और इसी तरह सोनिक्स हमारे पास ब्रांड है कार पोलिशीज एंड मैक्सीज का, जो कि हम मेड इन जर्मनी है, वहाँ से इंपोर्ट करते हैं। तो वी आर दी इम्पोर्टर्स ऑफ दी मदर्स एंड सोनिक्स में। उसके अलावा हमारे पास जो है केटी बिल्डर्स होते हैं जो कि हम ताइवान से इंपोर्ट करते हैं जी। और ये हमारे जो है बहुत आप कह लीजिए रनिंग प्रोडक्ट्स हैं। जबरदस्त। इसके अलावा जो हमारा, आपको एक और चीज़ बताता चलूँ, जो हमारा मेन प्रोडक्ट है, आप कह लीजिए हमारा जो मेन कोर बिजनेस है, उसमें मैं आपको बताता चलूँ, हम लाइट्स के जो हैं आर्मी पुलिस रेंजर्स जो एम्बुलेंस के ऊपर लाइट्स लगते हैं, लाइट बार्स होती हैं जी, या साइरेंस लगते हैं, हम उनके जो है मैन्युफैक्चरर्स। तो आपको आर्मी, रेंजर्स, पुलिस जितनी भी लाइट्स आपको मिलेंगी तो उसकी अल्हम्दुलिल्लाह वी आर दी ओनली मैन्युफैक्चरर जिसकी हमारी फैक्ट्री है। और आपको जो है हमने यहाँ पे जितनी भी लाइट्स आपको नजर आ रही होंगी बैक एंड पे सारी, ये सारी हमारे पास बनती हैं जी। जबरदस्त सर, आए हमारे व्यूअर्स को दिखाएं भी से, क्योंकि व्यूअर एक्साइटेड हो रहे होते हैं कि इतनी ज़बरदस्त वीडियो, इतनी ज़बरदस्त चीज़ें। तो सर आप दिखाएं भी और चांद देखिए, आप प्राइस भी बताइए व्यूअर्स। ये जितनी भी आपको लाइट्स नजर आ रही हैं सारी अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी अपनी मैन्युफैक्चर है जी सर। और यहाँ पे ये आपको हमारी आर्मी, रेंजर्स, पुलिस, इसके अलावा एम्बुलेंस जो हॉस्पिटल हैं उन सबको जाती हैं, ईदी, रेस्क्यू, जितने भी इदारे हैं जी मोस्टली वो हमसे आके अल्हम्दुलिल्लाह परचेज करते हैं जी। बेस्ट हो गया सर। और इनकी जो प्राइसेस भी हैं वो भी बहुत रीजनेबल हैं और आपको जो है ईच एंड एवरीथिंग मिलेगी। लाइक अगर आपको साइरन वगैरह चाहिए, फूटर्स चाहिए, तो सब आपको वैरायटी यहाँ से मिलेगी जी। बेस्ट हो गया सर। इसी तरह से हमारे पास आपको बताता चलूँ, इनकी जो है आपको कोजिक लाइट्स चाहिए, बार लाइट्स चाहिए, सब मिलेगी जी। अच्छा सर, अगर इसकी प्राइस की हम बात करें तो स्टार्टिंग प्राइस क्या बनती है? सर ये डिफरेंट बहुत इकोनॉमिकल प्राइसेस हैं जी जी। आप ये लेके 1000 2000 से की रेंज से स्टार्ट होती हैं। इसी तरह हमारे पास उसमें जो है डिफरेंट लाइक आपके लिए 40,000 तक की भी लाइट्स हैं, तो वो सारी रेंज के ऊपर डिपेंड करता है। जिस कस्टमर की जो रेंज होती है उसके मुताबिक हमारे पास प्राइस होती है और उसके अकॉर्डिंगली जो है हम कस्टमर को ऑफर करते हैं जी। बेस्ट हो गया। अच्छा सर, जैसे कि ये हम देख रहे हैं, जैसे कि असिस्टेंट कमिश्नर की गाड़ियों के ऊपर जैसे सरकारी हमारे मुलाजमीन होते हैं तो उनकी गाड़ियों के ऊपर भी इस तरह की ब्लू कलर की लाइट वगैरह होती है, तो ये भी स्टॉक आपके पास अवेलेबल है। इनकी प्राइस कहाँ से स्टार्ट होती है सर? इनकी भी डिफरेंट प्राइसेस है, बेसिकली डिपेंड करता है कि उन्होंने अब पुलिस कमिश्नर ने अपनी कौन सी गाड़ी के ऊपर कौन सी वाली लाइट लगानी है। लाइक अब बाज आपका होता है जैसे 4x4 का उनका वो होता है गाड़ी होती है, तो उसके ऊपर वो उनकी चॉइस होती है, वो छोटी लाइट भी लगा लेते हैं, वो भरी 4 फीट की लाइट भी लगा जी। बेस्ट हो गया। तो उसके अकॉर्डिंगली उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो है वो चेंज होता है कि उनको कौन सी लाइट चाहिए जी जी। जबरदस्त हो गया सर। ब्लू कलर मैं आपको बताता चलूँ, ये जो सिलेंडर ब्लू कलर है ये आपका पुलिस इदारों के लिए है। इसी तरह से ये एम्बर कलर है, रेड कलर है, ये जो है हमारा एम्बुलेंसेस वगैरह को जाता है, ईडी वगैरह को जाता है जी। रेड कलर जी बेस्ट, ये उनके लिए होता है सही। और ये सब भी जो है हम प्रॉपर इदारे की वेरिफिकेशन करने के बाद उनको देते हैं। लाइक अगर पुलिस वाली जो लाइट्स हैं वो हम किसी भी आम इदारों को ऐसे नहीं दे सकते हैं, किसी रैंडम बंदे को नहीं दे सकते जी। तो ये उसके अकॉर्डिंगली ही हम उनको ऑफर देते हैं जी। अच्छा, कोई भी लोकल सिविल आएगा आप नहीं देंगे? लोकल सिविल को ये लाइट्स नहीं मिलती हैं। अच्छा, नहीं मिलती। ये लाइट्स सिर्फ उनको मिलती हैं जो इदारे से मुंसलिक हैं। सही हो गया। बेस्ट हो गया। और सर ये जो ऑरेंज कलर की है ये किस इदारे में यूज की जाती है? ये वाली भी ईदी वगैरह को जाती है, आपके जो है जो हॉस्पिटल्स में ज्यादा यूज होती हैं। बाज लोग ऐसे होते हैं उनको अपने क्लिनिक से बाहर लाइट्स लगानी होती है जी सर, तो उनको भी फिर वो क्लिनिक से बाहर इस तरह वाली जो लाइट्स होती है, जो रेड कलर में आपको नजर आ रही है, ये कलर में नजर आ रही है, ये क्लिनिक से बाहर इस तरह की लाइट्स। जी बेस्ट हो गया। ये जबरदस्त हो गया। इसके अलावा हमारे पास ये सारे साइरेंस भी अवेलेबल होते हैं जी जी, जो कि आपकी एम्बुलेंस में लगते हैं, पुलिस की गाड़ियों में लगते हैं जी सर। हमारे पास अमेरिकन भी है, चाइना के भी हैं, सब सही है। सही हो गया सर। इसकी मिनिमम
प्राइस का इसमें कहाँ भी से जो start मिनिमम होता है? प्राइसेस हैं आप कह लेंगे 2500-3000 से स्टार्ट होते हैं। फिर इसमें मेरे पास 40,000 का भी है, 18,500 का भी है, 20,000 का भी है, मुख्तलिफ प्राइसेस हैं सर की। सही हो गया, बेस्ट हो गया सर, जबरदस्त। जो कि हमारे ताइवान से इम्पोर्टेड होते हैं। ताइवान से मंगवाते हैं? ताइवान से हमारे इम्पोर्टेड होती हैं, केटी बिग कवर्स के नाम से ये मशहूर हैं। जबरदस्त। और ये हमारे जितने भी आप कह लेंगे आउटसाइडर्स एरियाज हैं, आपके नॉर्दर्न एरियाज हैं, वहाँ पे इनकी बहुत डिमांड है। सही है। और ये सारे हर साइज में मिलता है? ये 14 हर साइज में हमारे पास होता है, 14 में, 13 इंच में, 15 में, अच्छा, ये सब साइजेस में अवेलेबल है। जबरदस्त हो गया सर। व्हील की भी माशाल्लाह काफी वैरायटी आपके पास दस्तयाब है। जो प्रोडक्ट दिखा रहा हूँ ये हमारा सोनेक्स है, जो कि जर्मनी से हमारा इंपोर्टेड होता है। जी इसमें सर। आपको सारी पॉलिशेस एंड वैक्सेस मिल जाती हैं। अच्छा, इसमें आपको डिटेलर्स गाड़ी की, यानी कि जैसे आप कह लें कॉस्मेटिक्स होती हैं ह्यूमन के लिए, वैसे ही ये गाड़ियों की कॉस्मेटिक्स है। इसमें जी। आपको जो है आपका इंटीरियर, एक्सटीरियर, आपका जी। जो है इंजन, ईच एंड एवरीथिंग सब रेंज मिलती है पॉलिशेस के हवाले से, जो कि आपको जबरदस्त। कंज्यूमर यूज करते हैं वो भी। और जी। इसी तरह से जो प्रोडक्ट मैं आपको दिखा रही हैं ये डिटेलिंग के लिए यूज होते हैं, जो कि प्रोफेशनल यूज के लिए है। जबरदस्त सर, इसमें क्या बात आपको है जो जी। है सारे डिटेलिंग के हवाले से हर सामान मिलेगा। जी, कोटिंग्स जबरदस्त हैं है। हमारे पास, इसी तरह से ह्यूज वैरायटी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको जो भी चाहिए वो यहाँ पे गाड़ी की कॉस्मेटिक्स के हवाले से सब मिलेगा। जबरदस्त हो गया। व्यूअर्स, आज की वीडियो में आपने बेशुमार अच्छी और खूबसूरत और इम्पोर्टेड वैरायटी आपने देखी और आपने इनके बारे में ये भी जाना कि ये चीज़ें मिलती कहाँ से हैं, और भाईजान ने आपको ये भी बताया किन किन मुल्कों से इन्होंने इंपोर्ट किया, और आपको ये मुकम्मल डिटेल भी आपसे शेयर की है। आप इस शॉप से अगर परचेजिंग करना चाहते हैं तो आपको वीडियो के अंदर एड्रेस दिया गया है, अभी भी एड्रेस चल रहा है वीडियो के अंदर। आप यहाँ आए, यहाँ से परचेजिंग करें। हमारे चैनल का आप स्क्रीनशॉट दिखाएं, आपको खुसूसी लेस होगी। ऐसा ही है ना अली भाई? जी बिल्कुल। मैंने आपको प्रूफ भी दे दिया, अली भाई कह रहे हैं लेस भी होगी। वीडियो भी लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मुझे लाजमी कमेंट्स कीजिएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह ने के बाद।